हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में देख सकते हो हमारे पास जो है पल्सर की 150 बजाज की है। तो दोस्तों, इसमें जो प्रॉब्लम है, इसके डिस्क ब्रेक में नॉइस आ रहा है। आपके पास कोई भी बाइक हो, होंडा की शाइन हो, होंडा की यूनिकॉर्न हो, या कोई भी बाइक हो जिसमें जो कि है डिस्क ब्रेक होना चाहिए, उस रिलेटेड में ये जो आज का वीडियो है। तो दोस्तों, कई बार क्या होता है, ब्रेक वगैरह अच्छा काम करता है लेकिन हमारे डिस्क में से जो है नॉइस आता है। मैं आपको इसका नॉइज़ सुनाता हूँ। सबसे पहले इसका नॉइज़ देखिए कैसे आ रहा है। तो देख सकते हो दोस्तों, मैं इसके ऊपर टैप कर रहा हूँ तो कट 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 की आवाज़ आती है। जब हम बाइक को रनिंग में लेते हैं गतिरोधक को, या तो कहीं गड्ढे में जाने के बाद हमारी जो ये डिस्क में से जो है नॉइस आने लगता है। तो दोस्तों, अगर इस टाइप का नॉइस आए तो आपको क्या करना है और इसको कैसे सही करना है, इसकी सारी जानकारी आज के इस वीडियो में हम देने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को सबसे पहले शुरू करते हैं। सबसे पहले इसके 12 नंबर के 2 बोल्ट आते हैं। इन दोनों बोल्टों को यहाँ से रिमूव करके बाहर लेंगे हमारे कैलिबर असेंबली को। सबसे पहले इसकी कैलिबर असेंबली को खोलता हूँ, फिर आपको आगे दिखाता हूँ। तो दोस्तों, देख सकते हो अब जो है मैंने इस कैलिबर असेंबली को बाहर में निकाल लिया है दोस्तों। और आपको जो मैं जुगाड़ बताने वाला हूँ दोस्तों, आपका बिना 1 रुपया खर्च करके आप जो है इस नॉइज़ को बंद कर सकते हो। यहाँ से इसके प्लेट में दिखा दूँ तो प्ले आ रहा है दोस्तों, और इसको मैं जब निकालूंगा तो देख सकते हो दोस्तों ये किस टाइप से निकलेगा। सबसे पहले इसके दोनों डिस्क होते हैं, ये तो आप उसका रॉड का नट निकाल के निकाल सकते हो, या तो हमारी डिस्क को देख सकते हो इस तरह से इसके लॉक में से हटाकर आप जो है इसको इजीली बाहर में देख सकते हो, इस टाइप से बाहर ले सकते हो। उसके बाद दोस्तों, हमारे जो 12 नंबर के 2 बोल्ट आते हैं, इसकी पट्टी को निकालना होता है, इसका ही नॉइस इसके अंदर आता है। तो देख सकते हो दोस्तों, मैं इसको नॉर्मल खींचा तो ये इजीली बाहर निकल गया है, बहुत ही इसके अंदर लूज बैठ रहा है। और एक चीज़ दोस्तों, आप बताओगे कि इसके रबर ख़राब होंगे, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं तो इसके रबर देख सकते हो, हमने जो है ओरिजिनल वाले रबर जो है पहले ही इसके अंदर 8-10 दिन पहले ही इसके अंदर इंस्टॉल किया है। फिर भी इसकी पट्टी भी है, पट्टी का भी कोई भी दिक्कत नहीं, पट्टी भी इसकी अच्छी है, फिर भी जो है रनिंग में कट कट की नॉइस आती है। तो जुगाड़ बता देता हूँ दोस्तों, आपको एक चिकट पट्टी लेना है जो कि हमारे वायरिंग टेप होता है, उसको लेके हमारे इसके जो 2 रॉड होते हैं देख सकते हो दोस्तों, इसके ऊपर नॉर्मली आपको जो है 3 से 4 राउंड तक इसको मारना है। तो देख सकते हो दोस्तों, हम जैसे कि वीडियो के अंदर मार रहे हैं, तो आपको भी सेम प्रोसेस इसी तरह इसके ऊपर टेप मारना है। अभी बात आती है दोस्तों, इन रॉड की आवाज़ क्यों आती है, क्योंकि दोस्तों ये जो रॉड है इसके अंदर कैलिबर के अंदर जो है दोस्तों गाला पड़ जाता है। गाला पड़ने की वजह से इसके अंदर प्ले आ जाती है, और जब हमारी बाइक चलती है या गतिरोधक या तो खड्डे में जाने के बाद कड़कड़ की आवाज़ आने शुरू हो जाती है। तो दोस्तों, अगर आप इसके ऊपर इस टाइप से टेप मार लोगे तो दोस्तों आपका जो प्ले है इसके अंदर बंद हो जाएगा। ये जो रॉड है थोड़ा सा टाइटली हो जाएंगे, आपको ज़्यादा भी नहीं करना है। अगर आप ज़्यादा करोगे तो आपका जो डिस्क है वो जाम भी चलने की संभावना हो सकती है, तो आपको लिमिटेड इसको जो है यूज़ करना है। तो देख सकते हो अभी जैसे कि हमने लगाया है, इसके ऊपर आप ग्रीस या तो ऑयल भी अप्लाई कर सकते हो। मैं सारी चीज़ें लगा के इसके अंदर लगाता हूँ दोस्तों। सबसे पहले इसको लगाने का प्रोसेस देखिए, डिस्क को नीचे छोड़ दिया है प्लेट को, उसके बाद इसके ऊपर लगा के इसको आराम से प्रेस कर देंगे तो ये इजीली बैठ जाएगा। तो देख सकते हो दोस्तों, हमने इसको बिठा दिया है और इसके डिस्क को भी बिठा दिया है। अभी मैं ब्रेक मार के आपको चेक कर रहा हूँ, तो देख सकते हो इसका ब्रेक भी अच्छे से वर्क कर रहा है और हमारा जो व्हील है वो फ्री चल रहा है। तो दोस्तों, अगर आपके पास भी इस टाइप का प्रॉब्लम आए तो अभी इसका जो आवाज़ है दोस्तों पूरी तरीके से बंद हो जाएगा, कोई भी आवाज़ नहीं आएगा। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आपको छोटी सी जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, और आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे क्लिक करें। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।